बरसात में भीगने से अक्सर लोगों को सर्दी और खांसी हो जाती है। खांसी होने पर रातों की नींद खराब हो जाती है, जिससे स्वास्थ्य की परेशानी बढ़ सकती है। कॉफ सिरप लेने से नींद के साथ साथ थकान भी महसूस होने लगती है। इसीलिए अब खांसी होने पर कॉफ सिरप लेने की कोई जरूरत नहीं है। दादी माँ के पास आपकी खांसी के लिए एक घरेलू उपाय है। दादी माँ कहती है कि फिटकरी को तवे पर भूनकर उसे मोहीन पीस लें। 3 रत्ती फिटकरी के चूर्ण में समभाग चीनी मिलाकर सुबह, दोपहर और शाम को इसका सेवन करें। इससे कुकुर खांसी ठीक हो जाती है। ऐसे ही घरेलू नुस्खों के लिए देखते रहें स्पार्क टीवी।